अब उसका पिता ने सोचा कि पत्नी या बेटी से अवश्य ही कोई भूल हुई है, इसलिए मुझे लगता है कि ये श्री सत्यनारायण जी का व्रत छोड़ के या इनसे कोई गलती हुई है। इसीलिए भगवान ने इनकी पति को और इसकी नाव को अदृश्य कर दिया है। वह सोचता हुआ कहने लगा है कि हे भगवान नारायण, मेरी रक्षा करें। मेरी पत्नी से या पुत्री से कोई भूल हुई है तो मैं आपसे प्रार्थना करता हूँ कि इनको क्षमा कर दे और मैं आपका व्रत वह पूजन अवश्य करूंगा, इनको क्षमा करें। जब भगवान श्री सत्यनारायण जी की व्रत का वह एक भविष्यवाणी हुई कि हे वैश्य, तूने जब दूध घर पे भेजा था, जब मेरी कथा वह तेरी पुत्री और तेरी पत्नी मेरी कथा श्रवण कर रही थी, उस टाइम पर वह दूत ने जैसे ही आपके बारे में सुनाया तो आपकी पत्नी ने तो भोजन मेरा भोग लेकर के चली आई, लेकिन बेटी ने बिना चरणामृत ले बिना भोग ले वह अपनी पति से मिलने के लिए चल दी। अगर तेरी कन्या घर जाकर के मेरा चरणामृत लेके आए, मेरा भोग लेकर आए, तो इसका पति से सही सलामत उपस्थित हो जाएगा। ऐसी ही वह भविष्यवाणी उसकी बेटी ने भी सुनी और वह तत्काल घर गई और वह अपना चरणामृत श्री सत्यनारायण व्रत कथा का चरणामृत लिया और वह भोग लेकर के दोबारा लौटी तो उसका पति वह उसकी नाव वह सही सलामत वहां उपस्थित था। श्री स्कंद पुराण के रेवाय खंड का 4th अध्याय पूर्ण बोलो सत्यनारायण भगवान की जय। बस थोड़ी सी बढ़ते रहो। श्री सूजी महाराज बोले हैं, हे उत्तम ऋषियों, अमृते तक मैं आपके सम्मुख आगे की कथा कहूंगा, आप लोग बड़े प्रेम से श्रद्धा पूर्वक सुने। प्राचीन काल में धुंधुज नामक एक राजा अपनी प्रजा की भांति पालन करने हेतु संदेह तत्पर रहता था, परंतु इस प्रजा पालन राजा को भी सत्यदेव भगवान का प्रसाद त्यागने के कारण दुख भोगना पड़ा। एक बार यही राजा वन में बहुत हिंसक पशुओं का वध किया करके और धूप से व्याकुल होकर के एक पटवृक्ष के नीचे आया। वहां उसने पटवृक्ष के नीचे बहुत सी गोपगणों के अपने बंधु बांधवों के साथ में भक्त पूर्वक श्री सत्यनारायण जी का व्रत पूजन करते हुए देखा। राजा ये देख करके अहंकार के कारण न तो पूजा स्थल तक गया और न ही भगवान को प्रणाम किया। तब भी खोप ग्वाल उस राजा के पास जाकर के और वह उसको चरणामृत भोग उसके पास रख करके लौट आए, लेकिन उस राजा ने उस भोग की तरफ देखा भी नहीं था। इसके कारण श्री सत्यनारायण जी ने उसको श्राप दिया कि हे राजा, तेरे धन धान्य तेरा राज्य के साथ में तेरा नाश हो और तू तेरा